करना घूमता रहता है इनके दिमाग में और उनके डाउट्स को सॉल्व करना होता है इनका असली मकसद। सो आवर नेक्स्ट अवार्ड इज फॉर द मैक्सिमम नंबर ऑफ डाउट्स ओनली क्लासेस ऑन प्लस प्लेटफॉर्म। सो आवर सुपरस्टार फॉर द इवनिंग एंड द विनर ऑफ द हेल्पिंग हैंड अवार्ड इज We have Aditi Vinod Arya, ma'am. Ma'am, thank you so much for your dedication. You are from the NTA UGC NET category and you have contributed a lot more than your time. Aapke ideas aur suggestions ne sabko motivate kiya hai. The learners are extremely inspired by you aur aap hi se padhne aate hai. We would request you to please share a few words with us. I hope I'm audible. Excel at solving. An educator who has solved the maximum number of doubts, conducted the most number of one-on-one mentoring sessions. Ladies and gentlemen, the winner of the Power Solver Award and a superstar for the night is... The winner is Mr. Praveen Bhopale, sir, from the NEET UG Doubt Solving Team Award. Yeh award hai un educators ke liye, jinhone tode hai sare records, jinhone kiya hai learners ko clean bold, जिनके व्यूज में आई है मैक्सिमम ग्रोथ। यस पीपल, दिस अवार्ड इज फॉर एन एजुकेटर हु रजिस्टर्ड मैक्सिमम ग्रोथ इन व्यूज एंड अ सुपरस्टार फॉर द इवनिंग इन ट्रेल ब्लेजर अवार्ड इज नन अदर देन मिस्टर अनिरुद्ध अग्रवाल सर फ्रॉम द यूपीएससी सीएससी कैटेगरी। ही इज पहली ही मूवी ब्लॉकबस्टर और पहली ही बार में कोई गोल क्रैक करना आसान नहीं होता गाइस, लेकिन दुनिया में कुछ ऐसे एक्सेप्शनल टैलेंट्स भी होते हैं जो हर चीज पहले ही बार में कर दिखाते हैं। और हमारा अगला अवार्ड भी कुछ ऐसे टैलेंट के लिए है जिन्होंने आते ही धूम मचा दी। यस पीपल, विद दिस अवार्ड इज फॉर एन एजुकेटर हु गॉट इन द टॉप 3 विद इन 60 डेज ऑफ जॉइनिंग अन अकेडमी एज अ प्लेटफॉर्म। और इस कैटेगरी में हमारे पास एक नहीं दो नहीं बल्कि तीन तीन विनर्स रहेंगे और ये अवार्ड के सुपरस्टार्स हैं। The first winner is Mr. Karan Sangwan sir from Judiciary category. एक बहुत ही hardworking educator जो कभी hesitate नहीं करते थोड़ी ज्यादा मेहनत करने के लिए। हमारे दूसरे winner हैं समीर अहमद sir from CLAT category. Sir, you are truly an inspiring educator, very disciplined and always content focused. We are extremely happy and proud to have an educator like you in our team. And last but not the least, Mr. Subhash Das sir from Railway Exams category. जो हम सब का goal है, a satisfied student. So thank you for this honor, and I'm really feeling honored about it. Thank you so much, sir. Now I would request Subhash Das sir to please share a few words. Subhash sir, I'm good, sir. हेलो सर, सुन पा रहे आवाज आ रही है मेरी? सर जी सर, कांग्रेचुलेशन सर, आपने अवार्ड जीता है। वी वुड रिक्वेस्ट यू कि आप कुछ शब्द कहें। थैंक यू बहुत शुक्रिया आप दोनों को और पूरी अनअकैडमी टीम को कि आप लोगों ने इस लायक समझा। सर जस्ट 2.5 मंथ हुए हैं बस ज्वाइन किए हुए और अपनी तरफ से पूरी दिन रात मेहनत कर रहे हैं कि अपना बेस्ट दे सके और आई होप दिस इज फॉर एन एजुकेटर हु हैव मेड देयर मार्क एज सून एज दे केम अप, be it content delivery, engagement, and most importantly, their hard work, everything is top-notch. Thank you for dedicating all and pushing the bar. Our educator for the evening in Rising Star Award is Mr. Kunal Mandhaniya from the CA category. Sir, it's a privilege because I personally work with you. Your versatility and flexibility is amazing. You're extremely innovative and the best hardworking educator that we have seen. Congratulations. I would request you to please share a few words with all of us. Sir, aap mute pe ho, aap please unmute kijiye. Yes, am I audible now? Yes, sir. थैंक यू सो मच अन अकेडमी, थैंक यू सो मच जूरी जिन्होंने भी डिसाइड किया कि मुझे ये अवार्ड मिलना चाहिए। ठीक है, सारे एजुकेटर्स ने बहुत कम शब्द बोले, मैं भी कम ही शब्द बोलूंगा, बट मैं छोटी सी स्टोरी शेयर करना चाहूंगा इफ आई हैव 2 मिनट्स। मलिका, एम आई अलाउड? जी सर बोलिए। आई बी वेरी शॉर्ट, वेरी क्रिस्प। तो दोस्तों, मैंने बेसिकली टीचिंग शुरू किया था 10 साल पहले। मेरा कर्व बहुत हाई था,
ठीक है, मैंने पहले ही एक दो साल में लाइव टीचिंग में अराउंड 300-400 बच्चे ठीक है एक एक बैच में आना शुरू कर दिए थे, बट कहीं ना कहीं 7-8 साल 9 साल पढ़ाने के बाद में जैसे एक डाउनफॉल आता है बिकॉज यू आर नॉट इनोवेटिव, आप ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे नहीं जा रहे हो, आप सिर्फ फिजिकल टीचिंग कर रहे हो, तो उससे बहुत प्रॉब्लम होता है एंड धीरे धीरे नंबर ऑफ स्टूडेंट्स कम हो गए। पैंडमिक के कारण ऐसी भी एक सिचुएशन आई जब आई थॉट कि अब बॉस मेरे में टीचिंग नहीं बची, ठीक है मुझ में टीचिंग नहीं बची, एंड तब मैंने अपने यूट्यूब चैनल तो शुरू किया था बट जिनके व्यूज आते हैं बहुत सही, जिनके इंटीग्रेशंस पे हमें खूब यकीन, वो एडुकेटर्स हैं कहाँ? कनिष्क, अनअकैडमी यू लाइव अवार्ड चल रहा है, इंडियन आइडल नहीं, ये गाने का कहां से शौक आ गया? अरे मैं हमारे अगले अवार्ड के बारे में ही बता रहा हूँ मलिका, गाना नहीं गा रहा था। ठीक है तो फिर मैं थोड़ा सिंप्लीफाइड में बता दूं, लेडीज एंड जेंटलमैन, दिस अवार्ड इज फॉर एन एजुकेटर विद द मोस्ट अमेजिंग पर्सनल नेटवर्क, ही हैज द मैक्सिमम क्यूमुलेटिव व्यूज ऑन इंटीग्रेटेड वीडियोस और उन्होंने किए हुए भी हैं मैक्सिमम नंबर ऑफ इंटीग्रेशंस, ऑल्सो उनका सोशल मीडिया इज फिल्ड विद द मोस्ट एक्टिव लर्नर्स, द सुपरस्टार फॉर द इवनिंग इन द परफेक्ट प्रेजेंस अवार्ड इज, and the winner is Miss Shipra Mishra ma'am. जरूर, हमारा अगला अवार्ड है उन एजुकेटर्स के लिए जिन्होंने लर्नर्स को पिच नहीं कहानी सुनाई, जिन्होंने लर्नर्स को के मन में अन अकेडमी के लिए ट्रस्ट जगाया, जिन्होंने हमारे सपनों को अपनी आवाज दी और लाखों लर्नर्स तक उसे पहुंचाया। एक ऐसा अवार्ड जिसके बिना अन अकेडमी अधूरी है। लेडीज एंड जेंटलमैन, this award goes to an educator who brings in the most number of subscriptions and he's the highest revenue getter. Can we have, and the best part is we have 2 awards for this category. The superstars for the evening in the go getter awards are, there are 2 winners. To hamare sabse pehle winner hai Mr. Ravindra Babu Ravula sir from Gate and ESC category, one of the most persistent, hardworking and a consistent educator. Sir, aap har din kuch naya karte hain और अपने एफर्ट से हम सबको सरप्राइज कर देते हैं। अगर मैं एक लाइन में बोलूं, ही सिंपली द बेस्ट। एंड द सेकंड विनर इज मिस्टर आशीष अरोड़ा सर फ्रॉम बैंक कैटेगरी, बैंक एग्जाम्स की तरफ। यूएस में आज वैसे यहाँ पे मैं अभी प्रेजेंट नहीं होने वाला था, मैं हुआ हूँ बस, जस्ट आई एम रिकवरिंग फ्रॉम कोविड एंड इट्स अ ग्रेट ग्रेट थिंग टू अटेंड एंड बहुत, मतलब मैंने पहले बहुत कम सेमिनार अटेंड किए हैं सभी के सभी एजुकेटर्स के साथ। दिस इज, रुको, हमने इतने सारे अवार्ड्स दे दिए, हमें आज इतने सारे सुपरस्टार्स मिल गए, एक छोटा सा ब्रेक तो बनता है। हाँ, ब्रेक तो बनता है, क्या इरादा है, क्या करें हम इस ब्रेक में? इस ब्रेक में हम रिवील करेंगे आज का सबसे बड़ा सरप्राइज, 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 एक ऐसे शख्स से सभी लोगों की मुलाकात करवाएंगे जिन्होंने अपने आप में ही एक मिसाल कायम की है। ये एक ऐसे दिग्गज हैं जो राज करते हैं लाखों दिलों पे, जिनके संगीत के सभी लोग दीवाने हैं बॉलीवुड में। इनका नाम एक ऐसे संगीतकार के तौर पे लिया जाता है जिन्होंने संगीत को नई आवाज और नया आयाम देकर सभी के बीच एक खास जगह बनाई। ये एक ऐसे सिंगर है जिनका पहला ही गाना सुपर डुपर हिट हो गया था। इनका गाना कुछ तो बता जिंदगी, दो आई एम नॉट एज गुड एज हिम, के लिए इन्हें म्यूजिक मिर्ची अवार्ड भी मिला। इन्हें गिटार और हारमोनियम प्ले करना बहुत ज्यादा पसंद है। तुझे कितना हैंड्स टुगेदर फॉर द चार्मिस्टिक एंड वन ऑफ द मोस्ट वर्सेटाइल सिंगर्स ऑफ इंडियन सिनेमा मिस्टर जुबिन नौटियाल। थैंक यू सो मच सर फॉर ज्वाइनिंग अस टुडे इन सेलिब्रेटिंग द विक्ट्रीज ऑफ आर एजुकेटर्स, वी आर एक्सट्रीमली हैप्पी टू हैव यू हियर विद अस। इससे पहले कि सर अपनी परफॉर्मेंस शुरू करें, मैं सभी को बता देता हूं कि अगर आपको जुबिन सर से कोई भी क्वेश्चन पूछना हो तो प्लीज टाइप इट आउट इन द चैट बॉक्सेस, वंस द परफॉर्मेंस इज डन ही विल एड्रेस ऑल योर क्वेश्चंस। सर द स्टेज इज ऑल योर्स। सर आपकी आवाज नहीं आ रही, आप म्यूट पे हैं सर, अनम्यूट करना होगा। वेरी वेरी गुड इवनिंग टू यू गाइस, first of all lots of love and it's very very nice to meet you guys. Main is waqt Mussoorie ke pahadon mein baitha hu aur jo meri shaam hoti hai wo main aap log ke sath
शेयर करना चाहूंगा. आई नो यू आर ऑल एजुकेटर्स, यू आर ऑल टीचर्स हियर, एंड दिस सॉन्ग इज डेडिकेटेड टू ऑल ऑफ यू हू आर वॉचिंग मी राइट नाउ. वक्त ने है किया हम पे कैसा सितम, तुम भी बेजार हो बर्बाद है हम, जाने किस रास्ते मुझको ले जाएंगे, बेदिशा मेरे डगमगाते कदम, दिल का दरिया बह ही गया, राहों में यूं जो तू मिल गया, मुश्किल से मैं संभला था, टूट गया एक दफा, बात बिगड़ी है इस कदर, दिल है टूटा, टूटे हैं हम तेरे बिना, न लेंगे एक भी दम, तुझे कितना चाहे और तेरे बिना न लेंगे एक भी दम, तुझे कितना चाहे और तेरे साथ हो जाएंगे खत्म, हाँ है तुझे कितना चाहे और बात बिगड़ी है इस कदर, दिल है टूटा टूटे हैं, तेरे बिना ना लेंगे एक भी दम, तुझे कितना चाहे और तेरे साथ हो जाएंगे खत्म, हाँ है तुझे कितना चाहे और recent songs. So I would like to say that mere music career ke piche agar dekha jaye to sabse bada haath mere teachers ka raha hai jinhone mujhe sikhaya hai. So I'm sure aap sab log, you are all affecting somebody's life in such a deep level ki wo aage ja kar ke aapko hamesha yaad rakhega, hamesha aapke bare mein sochega. I think teachers are the closest to God, teachers are the closest to your parents, and it's amazing that I'm able to do this for you guys here. Moving to the next song. मैंने शुरुआत एक्चुअली बहुत ही सैड गाने से करी, बट मैं अगला गाना जो आप लोग के लिए गाना चाहूंगा, ये काफी स्पेशल गाना है और इसका एक गिटार वर्जन मैं आप लोग के लिए गाने की कोशिश करूंगा. So, ये गाना एक बहुत ही कल्ट क्लासिक गाना रह चुका है और इसको भी मैंने रिसेंटली एक म्यूजिक वीडियो के लिए गाया था, लोगों को बहुत पसंद आया. दिल लगा भी
इश्क भी कर लिया, चांदनी रात में हमने तारे गिने, दिल लगा भी लिया, इश्क भी कर लिया, चांदनी रात में हमने तारे गिने, ख्वाब जैसा ख्वाब थी जिंदगी, नींद टूटा तेरा मासूम चेहरा, बेवफा तेरा मासूम चेहरा, भूल जाने के काबिल नहीं है, बेवफा तेरा मासूम चेहरा, भूल जाने के काबिल नहीं है, मेरे लिए तो पूरा वीरा जुड़ा हूँ, सच मान बैठा तुझे, झूठी कहानी है झूठी कहानी जो तुमने सुनाई मुझे, मेरे लिए तो खुदा विदा झूठा मैं सच मान बैठा तुझे, सारे के सारे जख्म है संभाले जो तूने दिए थे मुझे, अब तड़पता है सीने में मेरे, है वो पत्थर नहीं दिल नहीं है, जिंदगी भर जिसे मैंने चाहा, जिंदगी भर जिसे मैंने चाहा, मर के भी मुझको हासिल नहीं है, बेवफा तेरा मासूम चेहरा, भूल जाने के काबिल नहीं है, बेवफा तेरा मासूम चेहरा, भूल जाने के काबिल नहीं है। जो काफी मेरे दिल के करीब रहा है हमेशा से, और मुझे लगता है आगे भी ये दिल के कभी करीब रहेगा। इस गाने को अताउल्ला खान साहब ने गाया था, बेवफा तेरा मासूम चेहरा, उसके बाद इस गाने को रोचक कोहली ने रिकम्पोज करा, एंड दैट्स व्हाट दिस इज। ये गाना आई थिंक आज सबकी प्लेलिस्ट में है, एंड आई हैड टू डू दिस सॉन्ग फॉर यू गाइज। द नेक्स्ट सॉन्ग दैट आई एम सिंगिंग is again a very very special song. बारिशें आ गई और चली भी गई, कोई दिल में सिवा तेरे आया नहीं, जब भी सजदा किया नाम तेरा लिया, भूल जाना तुझे हमको आया नहीं, दिल तो है पर जाने क्यों धड़का ही नहीं है कब से, ये दुआ है मेरी रब से, तुझे आशिकों में सबसे मेरी आशिकी पसंद आए, मेरी आशिकी पसंद आए, आशिकी पसंद आए, दैट वाज मेरी आशिकी फॉर ऑल द टीचर्स आउट देयर। आई वुड लाइक टू से समथिंग। देखिए जैसा कि हम लोग जानते हैं, अभी हम लोग हो सकता है इस कॉन्सर्ट में हम लोग आमने सामने होते, पर हम लोग इसलिए आमने सामने नहीं है क्योंकि हम लोग एक बहुत ही डिफिकल्ट सिचुएशन से गुजर रहे हैं सबके साथ। सो अगेन माय रिक्वेस्ट, प्लीज टेक केयर ऑफ योरसेल्फ, प्लीज टेक केयर ऑफ योर फैमिली, स्टे होम, स्टे सेफ, और जब ये खत्म होगा उसके बाद हमारी मुलाकात होनी है। सो मूविंग टू द नेक्स्ट सॉन्ग, अगला गाना मैं आप लोग के लिए इस मुलाकात के ऊपर गाने वाला हूं। आई थिंक ये मेरा खुद का पहला गाना रहा है, और आई थिंक जब भी दो लोग मिलते हैं, जब भी कुछ लोग आपस में मिलते हैं, मुझे लगता है ये गाना हर बार उस गाने उस मोमेंट को डिफाइन करता है। दिस इज एक मुलाकात फॉर यू गाइस। हम्म,
एक मुलाकात हो, तुम मेरे पास हो, जीने की वजह तुम बनो बन के तू रह बर, मुझको मिला है तू, मिल गया मैं मुकम्मल हुआ। एक मुलाकात जरूरी है, जरूरी जिंदगी के लिए, हाँ मुलाकात है जरूरी जिंदगी के लिए। मैं तुझे चूम लूं, चाहत सी होती है बस तू जो रहे, आहट सी होती है, मैं तुझे चूम लूं, चाहत सी होती है बस तू जो रहे, आहट सी होती है, मैं क्या बस एक आसमां रख पाऊं, फासला दरमियां बनके तू रह बर, मुझको मिला है तू, मिल गया मैं मुकम्मल हुआ। थैंक यू। तो एक मुलाकात जरूरी है जिंदगी के लिए, और मुझे लगता है कि जैसे कि मैं अपने खासकर मैं अपने रोमांटिक गानों के लिए जाना चाहता हूँ, बट कुछ गाने हैं जो थोड़ा मस्ती के मूड में भी आते हैं। सो अगला गाना मैं आप लोग के लिए गाना चाहूंगा, यार माफ कीजिएगा, आज मेरे पास कोविड के कारण बैंड नहीं है, तो अकेले ही अब अकेले ही कर पा रहा हूँ जितना कर पा रहा हूँ। अखलड़ जावे सारी रात, नींद ना आवे, मैनू बड़ा तड़पावे, दिल चैन गई ना पावे पावे पावे। अखलड़ जावे सारी रात, नींद ना आवे, मैनू बड़ा तड़पावे, खन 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 के वेख वेख के चेहरा मेरा, दिल ये धक धक धड़के, दिल ये धक धक धड़के, तड़पावे तेरे बिन ये जीना पावे, माही जो तू ना आवे आवे आवे। अखलड़ जावे सारी रात, नींद ना आवे, मैनू बड़ा तड़पावे, दिल चैन गई ना पावे। That was अखलड़ जावे, ये गाना मैंने लव यात्री फिल्म के लिए गाया था, लव यात्री, लव रात्रि, हाँ इन दोनों में से एक नाम था। मूविंग टू द नेक्स्ट सॉन्ग, अब मैं अपना प्रेजेंट हिट गाने वाला हूं। ये गाना मुझे पता है जितने भी लोग इस वक्त सुन रहे हैं आप सबको बहुत पसंद है, आप सब इस गाने को मेरे साथ गाने वाले हैं। सो लेट्स हैव दिस मोमेंट टुगेदर। आई एम गोइंग टू सिंग लुट गए फॉर यू गाइस। अच्छा ये गाना क्योंकि मैंने लॉकडाउन में रिलीज कराया था, तो आप शायद पहले ऐसे लोग हैं जो लाइव इसको सुन रहे हैं, तो कुछ अगर मुझसे गलती हुई तो माफ कीजिएगा। मैंने जब देखा था तुझको, रात भी वो याद है मुझको, तारे गिनते गिनते सो गया, दिल मेरा धड़का था कसके, कुछ कहा था तूने हंस के, मैं उसी पल तेरा हो गया।
आसमानों पे जो खुदा है उससे मेरी यही दुआ है, चांद ये हर रोज मैं देखूं तेरे साथ में। आंधी की मोहब्बत ने अंगड़ाई ली, दिल का सौदा हुआ चांदनी रात में। ओ तेरी नजरों ने कुछ ऐसा जादू किया, लुट गए हम तो पहली मुलाकात में। ओ पर जान रुक जा तू घड़ी भर, थोड़े तारे तो दिखा दूं मैं तेरे वास्ते। आजमा ले मुझको यारा, तू जरा सा कर इशारा, दिल जला के जगमगा दूं मैं तेरे रास्ते। मेरे जैसा इश्क में पागल, फिर मिले या ना मिले कल, सोचना क्या हाथ ये दे दे मेरे हाथ में। आंधी मोहब्बत ने अंगड़ाई ली, दिल का सौदा हुआ चांदनी रात में। हो तेरी नजरों ने कुछ ऐसा जादू किया, लुट गए हम तो पहली मुलाकात में। ओ तेरी नजरों ने कुछ ऐसा जादू किया, लुट गए हम तो पहली मुलाकात में। सिंग विद मी। आंखुटी मोहब्बत ने अंगड़ाई ली, दिल का सौदा हुआ चांदनी रात में। ओ तेरी नजरों ने कुछ ऐसा जादू किया, लुट गए हम तो पहली मुलाकात में। थैंक यू ऑल ऑफ यू। आप सब लोग जो मुझे सुन रहे थे, आप सब लोग जो मुझे सब देख रहे हैं, आप सबको मेरा बहुत बहुत प्रणाम और लॉट ऑफ कॉन्ग्रेचुलेशंस टू ऑल ऑफ यू जो लोग यहाँ पे इस वक्त सेलिब्रेट कर रहे हैं लाइफ। मुझे लगता है कुछ सवाल जवाब पूछने का वक्त आ चुका है। जरूर सर, जरूर। तो मुझे लगता है यस, मैं थोड़ा सा सवाल के लिए जरा सा विल जस्ट इंटरेक्ट। हाय गाइस। हाय गाइस। सो मिस्टर मयूर दुबे, आपका जन्मदिन है आज और अ वेरी वेरी हैप्पी बर्थडे मयूर, लॉट्स ऑफ लव एंड इट्स अमेजिंग कि आपका जन्मदिन हम सब साथ में मना सके। ख्याल रखे अपना, टेक केयर, मेनी मोर टू कम, चीयर्स जी। सो मैं कहां पर मैसेजेस, मैं आपसे किस तरह से बात कर सकता हूं सर? हम बोल देंगे, हम लोग आपसे पूछ लेंगे। जी जी बताइए बताइए। क्वेश्चंस ऑन बिहाफ ऑफ आर एजुकेटर्स। तो यस प्लीज, यस प्लीज। सबसे पहले सर, इट वाज अ वेरी वेरी डिलाइटफुल एंड द मोस्ट अमेजिंग एक्सपीरियंस आई एम श्योर वी ऑल हैव हैड। अब मलिक आप अग्री करते हो? सर ये हमारे दिन का सबसे खूबसूरत पल था। यू नो थैंक यू फॉर शेयरिंग योर अमेजिंग टैलेंट विद ऑल ऑफ अस। सही में मजा आ गया। Thank and you. I think I speak for the room when I say that it was absolutely refreshing. I think the highlight of our days. Thank you so much. Thank you so much. So, sir, शुरू करते हैं पहले सवाल से। ये सवाल आया है आपकी बहुत ही बड़ी फैन प्रांजलि रोटेला की तरफ से। Hi Pranjali. वो उन्होंने पूछा है कि आपके your inspiration as a singer, आपको क्या inspire करता है as a singer? एज अ सिंगर आई थिंक मेरी पूरी जो सिंगिंग का बेस रहा है, मुझे लगता है उसके चार बहुत स्ट्रॉन्ग पिलर्स रहे। वो हैं नुसरत साहब, रफी साहब, किशोरदा एंड लता ताई। ये चार बहुत ही प्रोमिनेंट सिंगर्स रहे हैं जिनका वर्क मैंने एडमायर नहीं वर्शिप करा और दैट हैज बीन अ सॉलिड इंस्पिरेशन। एंड You guys, man, my fans and you guys who are listening to me, आप लोग इतना प्यार देते हो कि मन करता है कि पिछले गाने से बेटर निकाला जाए अगला गाना, और बेटर करूं और बेटर करूं। एंड आई थिंक दैट्स वॉट मेक्स मी वर्क हार्डर एक्चुअली। सो या डेफिनेटली माई फैंस यू गाइज एंड द फॉर लेजेंडरी सिंगर्स इंस्पायर मी। थैंक यू। थैंक यू सर। आपका अगला सवाल ये है कि आपके सारे गाने हमारे फेवरेट है, बट आपका फेवरेट गाना कौन सा है? मुझे गाना बहुत फेवरेट निखिल यादव। मुझे एक बहुत ही मेरे बड़ा दिल के करीब है गाना जो मैं
कितनी बार गाता हूँ. इनफैक्ट आई वुड लाइक टू सिंग दिस सॉन्ग फॉर यू गाइस. जब कोई बात बिगड़ जाए, जब कोई मुश्किल पड़ जाए, तुम देना साथ मेरा वो हम नवा. ना कोई है ना कोई था जिंदगी में तुम्हारे सेवा, तुम देना साथ मेरा वो हम नवा. टाइम. There would be no better way of you saying that. Thank you so much, sir. Thank you, sir. Sir, आपका अगला सवाल आया है मोहम्मद अजीज सर से, and saying कि he is a huge fan of you and please share with us आपकी आवाज में इतना दर्द कैसे है सर. Please tell us, please. और एक बार वो चाह रहे हैं कि आप एक लाइन एक बार